नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के लिए कौन सा सिरप इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, डेक्स्ट्रोमेथर्फेन, इसका कंपोजिशन डेक्स्ट्रोमेथर्फेन है। इसका उपयोग ड्राई कफ यानी सूखी खांसी में, इसका काम ये एंटी टिश्यू, ये मस्तिष्क में जाकर के रिसेप्टर को ब्लॉक करने का काम करता है। और इसका डोज बच्चों में 2.5 ml दिन में 3 बार और बड़ों में 5 ml से 10 ml दिन में 3 बार दिया जाता है। इसका साइड इफेक्ट, इसमें आपको नींद आ सकती है, चक्कर जैसा लग सकता है, ये सब थोड़ा बहुत साइड इफेक्ट होते हैं।